एक बार फिर अराजक तत्वों द्वारा वंदे भारत ट्रेन को बनाया गया निशाना। सोमवार की सुबह करीब 11:50 के आसपास गोरखपुर से प्रयागराज जा रही थी वंदे भारत ट्रेन पर फेंके गए पत्थर। बछरावा थाना क्षेत्र के बछरावा और कुंदनगंज रेलवे स्टेशन के बीच कन्नावा गांव के पास एक घटना घटित हुई। बीते 18 मार्च को भी थाना क्षेत्र के नीम टीकर गांव के पास अराजक तत्वों ने वंदे भारत ट्रेन पर पत्थर फेंके थे। इस घटना में वंदे भारत ट्रेन C4 का शीशा चटक गया। घटना की जानकारी होते ही RPF की जांच शुरू की गई।